सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो व्लॉग। आज है 35 और आज सुबह सबसे पहले मैं सुबह उठा, नहाया एंड रेडी होकर स्कूल चला गया। स्कूल से आने के बाद मैं फ्रेश हुआ एंड फिर मैंने कपड़े डालने के बाद मैंने खाना खाया एंड फिर मैंने चाय पीने के बाद मैं ट्यूशन चला गया। एंड आज मेरे को थोड़ा सा कोल्ड एंड कफ था, इसलिए मैं कफ सिल्स लेकर आया था। एंड आज मम्मी ने बेसन बनाया था जिसको सबसे पहले मैंने सूंघा और फिर मैंने खाया एंड फिर मैं मंदिर चला गया। मंदिर से आने के बाद मैंने खाना खाया एंड मैं मिलूंगा भी आपको न्यू व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।